सब्सक्राइब करें परिष्कार कॉलेज यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें, जिससे हमारे सभी वीडियोस नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Hello students, I am Dr. Neha Singh for Parishkar International College. What I am going to teach you is a BA Part 1st Political Science Paper 1st Foundation of Political Science. First of all, subscribe our Parishkar World on YouTube channel and don't press the bell icon for notification. Also, subscribe Parishkar College on YouTube channel and press the bell icon for notification. Now, let's start our class. First of all, I want to congratulate you on your success that you score such a good marks in 12th board and now you are entering to the college life. So college life plays a very important part in our life. It helps us to set our goals. It helps us to decide what we want to be in future. But due to Corona, it is not possible. So we are here to provide you a knowledge and to guide you on your subjects so your studies will not suffer. So here I am going to teach you a part first, paper first of political science, that is foundation of political science. In your depth paper is divided, first we have to study about the syllabus of of that paper, so you will know what you are going to study in entire section. Here is the syllabus of your paper. The syllabus of your paper is divided into three sections, section A. In section A, we are going to study traditional and contemporary perspective of political science. So in section A, what we are going to study is traditional and contemporary perspective of political science. What is political science? Political science kya hai? What is its nature? What is its scope? And what is perspective related to traditional and contemporary period? After that, behavioralism and post-behavioralism given by David Easton. And interdisciplinary approach, relation of political science with other subjects. We are going to study the relation of political science with other subjects like ethics, psychology and economics. After that, the concept of political science, that power, authority and legitimacy. I have highlighted the power here because in today's class we are going to discuss about the basic concept of power. In section B, we are going to study about political system. What is political system? The demands and the needs the government received from the public and gave its output in after processing in forms of laws and regulations. That is political system. What is political development? Do you know about the development? What is development? Development kya hota hai? Kisi cheez ko vikas karna, kisi ko develop karna. Aur political development means rajnitik development. So what we are discuss here what political development faces by the political system in before independence and after independence, what the political development take places in our country. Political modernizations to change the values and the forms in the new, in a modern way. We were going to study that in political modernization. Democracy and dictatorship. As you know, India is a democratic country and we are living in a democratic country. So you already studied about these in 5th class, in 10th, in 11th and 12th, you already know about democracy. What is democracy? So, by the people, for the people and of the people is the democracy. We are studies about democracy and dictatorship in this topic and what is the difference between democracy and dictatorship. In our next topic, we will study about political parties and pressure groups. Why we need a political parties? Why there are so many political parties in India? Why political parties are formed on the basis of religion, caste, creed? Why we are giving so much importance to political parties? We will study all these things in political parties. What is pressure groups? What is the difference between political parties and pressure groups? Mazdoor Union. ऑर्गेनाइजेशन जो प्रेशर ग्रुप्स जो मूवमेंट्स आप चलाते हैं और स्टूडेंट्स तो अच्छी तरह जानते हैं कि एनएस स्टूडेंट यूनियन तो जो मूवमेंट्स आप चलाते हैं स्टूडेंट यूनियन मजदूर यूनियन दीज आर द प्रेशर ग्रुप्स एंड व्हाट आर देयर रोल्स व्हाई प्रेशर ग्रुप्स आर फॉर्म्ड वी विल ऑल स्टडी इन दिस टॉपिक प्रेशर ग्रुप्स
थ्योरीज ऑफ रिप्रेजेंटेशन, व्हाट आर द थ्योरीज ऑफ रिप्रेजेंटेशन, रूल ऑफ लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म. Rule of law is, we found rule of law in Britain. What is the difference between rule of law and constitutionalism? Are they related to, is rule of law is related to constitutionalism? Is constitutionalism is related to constitution? We will all discuss these topics when we study about rule of law and constitutionalism. Now, after that, organs of government and their functions. So, organs of government, you know already, the legislative, executive and judiciary. Legislative to make law, executive to regulate the laws and judiciary to protect the law. We will discuss all these functions when we study organs of government. After that, we have section C. In section C, you have political ideologies, and there are so many ideologies given by some thinkers, like liberalism, given by J.S. Mill. It talks about the liberty. लिबरल लिबर्टी इक्वालिटी लिबर्टी की बात करता है, फ्रीडम की बात करता है. आइडलिज्म आइडल की बात करता है. मार्क्सिज्म, एज यू ऑल नो, वी ऑल स्टडी अबाउट मार्क्सिज्म गिवन बाय कार्ल मार्क्स. ही टॉक अबाउट द इक्वालिटी ऑफ ह्यूमन, इक्वल वेजेस, इक्वल अपॉर्चुनिटीज की बात करता है. कौन? कार्ल मार्क्स. डेमोक्रेटिक सोशलिज्म, वी फाउंड डेमोक्रेटिक सोशलिज्म, वी कैन फाउंड इट इन आवर प्रीएम्बल. एंड democratic socialism talks about the changes in the society. It talks about the changes in the society, how society is work for the welfare of the society, for the development of society. Anarchism, Gandhi anarchist hai, wo state ko, jo the people who don't believe in state, jo state ko mein believe nahi karte hain, they are called anarchist, and Gandhi is also called an anarchist. And feminism talked about the this is a new concept, this is a new ideology, and it talks about the development of woman, female. It gives a some rights and duties to females for their betterment, for their development. So here is we completed the sections. Here is the syllabus of your section A, section B and section C, and we already discussed it, but we are going to study in entire section. Now here is your examination pattern. What type of examination, pattern you have to face at the time of exam? So your your paper is divided into two parts, part A and part B. In part A, we have very short questions. We have 10 compulsory very short questions, 2 marks for each question, and short questions, 4 compulsory short questions, 5 marks for each questions, in total 40 marks. In part B, you have to answer very short questions, you have to answer in 20 or 25 words, and in short questions you have to give your answer in 150 words. In part B, there is a 3 long questions. Part B also get divided into 3 sections, section A, section B and section C, and you have to answer your attempt 3 questions from each sections. Section A, section B and section C, each section contains 2 questions. Har ek section mein 2 questions honge, and you have to attempt 1 from each section. Har ek section se aapko ek ek question karna hai. It is of 60 marks. Ye 60 marks ka hoga, 20 marks for each questions, and total aapka paper ho gaya 100 marks ka. Okay, now I hope you understand the examination pattern. Now here I have given you some previous year questions, so you can understand what type of questions you have to face at the time of exam. Now, question number first, explain the concept of power. What are its sources? Power ke concept ko clear karo, uske sources kya hain? As you can see, ye university exam mein aaya tha 2019 mein. Define power. Power ko define karo in 2017. Give the view of Laswell about the concept of power. कॉन्सेप्ट ऑफ पावर के लेकर लॉसवेल के क्या व्यूज थे, क्या पॉइंट ऑफ व्यू थे, वो क्या सोचते थे इसके बारे में इन 2015. राइट 4 सोर्सेज ऑफ पावर, पावर के 4 सोर्सेज के बारे में बताओ. इट गेट आस्क्ड इन इट केम इन एग्जाम, यूनिवर्सिटी एग्जाम इन 2014. आफ्टर दैट, पावर अकॉर्डिंग टू बर्थडेट. नाउ ये आरपीएससी लेक्चर एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है, सो दिस पेपर इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट नॉट ओनली फॉर परस्पेक्टिव फ्रॉम योर कोर्स वर्क, बट ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फॉर योर अदर एग्जाम्स लाइक नेट, यूजीसी, यूजीसी नेट, आईएएस, आरएएस, टीचर ग्रेड फर्स्ट एंड सेकेंड. सो यू हैव टू बी स्टडीड इन
स्टडीज शुड बी वेरी अटेंटिवली. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 5, पावर अकॉर्डिंग टू बर्थ स्टेट के अकॉर्डिंग पावर क्या है. दिस क्वेश्चन केम इन आरपीएससी स्कूल लेक्चर एग्जाम इन 2001. सेकेंड क्वेश्चन, विच वन ऑफ द फॉलोइंग सेड द पावर इज ए मैटर ऑफ गेटिंग पीपल टू डू व्हाट दे वुड नॉट हैव अदरवाइज डन. हु सेड दिस. दिस क्वेश्चन ऑल्सो केम इन यूजीसी नेट एग्जाम दिसंबर 2015. सो यू कैन सी द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस टॉपिक दैट यू हैव टू स्टडी इट विद मोर अटेंटिवली एंड विद मोर कंसेंट्रेशन सो दैट यू कैन आंसर दिस क्वेश्चन वेन यू फेस सच टाइप ऑफ एग्जाम्स. Okay, we will get answer of these questions in the end of the class. Now, I am going to teach we are going to study is power, the concept of power. The first question that comes in our mind when we thinks about power is what is power? Power actually mein hai kya? So here students. आप लोग सब ने सुपर हीरो तो देखते हैं, मतलब आप सब कार्टून देखते हैं, हम सुपर हीरोज को देखते हैं, एवेंजर सीरीज आपने भी देखी होगी. तो हमारी फर्स्ट सुपर हीरो कौन है? शक्तिमान. शक्तिमान इज आर फर्स्ट सुपर हीरो, फर्स्ट इंडियन सुपर हीरो. सो शक्तिमान के पास भी पावर थी. ही ऑल्सो जनरेट हिज पावर एंड यूज हिज पावर फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल, फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द पीपल एंड इन गुड सेंस. और विलेन के पास ऑल्सो विलेन के पास भी पावर थी और वो इस पावर को किस तरह यूज करते थे? इन ए बैड वे. तो ये होता है कि आपके पास यू आर स्ट्रांग. जब आप कोई देखते हैं कि कोई शक्तिशाली कोई व्यक्ति देखते हैं और आप बिल्कुल डर जाते हैं कि नहीं नहीं ये तो हमसे ज्यादा स्ट्रांग है और हम तो इसके आगे कुछ भी नहीं है. तो दैट्स कॉल्ड पावर. कि उसके पास क्या है? पावर. पावर इन ए फॉर्म ऑफ स्ट्रेंथ. स्ट्रेंथ के फॉर्म में पावर थी. तो ये एक मैजिकल पावर भी कह सकते हैं और एक स्ट्रेंथ के फॉर्म में भी पावर कह सकते हैं जो शक्तिमान के पास थी. और उसने पावर किस लिए यूज की थी? फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल, फॉर द बेटरमेंट, फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द सिटीजन्स. और साथ के साथ ये पावर होने पर ये आप पे डिपेंड करता है कि हाउ यू यूज दिस पावर इन ए गुड वे और इन ए बैड वे. नेक्स्ट है टीचर. टीचर ऑल्सो एक्वायर पावर. उसके ही ऑल्सो हैज अ पावर टू डील विद स्टूडेंट्स. अब ये बच्चों पे डिपेंड करता है कि वो कैसे टीचर की पावर को यूज करना चाहते हैं, इन ए गुड वे और इन ए नेगेटिव वे. कि आप कैसे चाहते हो? अगर आप शैतानी करोगे तो ऑफकोर्स टीचर आपको पनिशमेंट देगा. अगर आप अच्छे स्टूडेंट्स बी ए गुड स्टूडेंट रहोगे तो आपको क्या होगा? कि आपको रिवार्ड्स मिलेंगे. सो टीचर हैज द पावर टू डील विद स्टूडेंट्स इन हिज ओन वे. नेक्स्ट हियर्स पुलिसमैन. आर्मी ऑफिसर्स, दे ऑल्सो हैव. नेवी ऑफिसर्स, दे ऑल्सो हैव पावर्स. उनके पास भी पावर है. इफ आई हैव अ गन आई हैव पावर टू किल समवन. मेरे पास गन है तो मैं किसी को भी मार सकता हूँ. इनके पास भी पावर है. बट इट्स डिपेंड ऑन ऑल ऑफ अस की हाउ वी यूज पावर इन ए गुड वे और इन ए बैड वे, इन ए नेगेटिव वे और इन ए पॉजिटिव वे. हियर पावर केम फ्रॉम लीगल पोस्ट, कम फ्रॉम लीगल पोस्ट. पावर जो आप लीगल पोस्ट से पाते हैं, आप कहीं के बॉस हैं या किसी लीगल पोस्ट पे है, तो पावर कम इट सेल्फ कम्स टू यू. आपके पास अपने आप पावर हो जाएगी. यू आर ए पावर होल्डर इफ यू आर इन ए लीगल पोस्ट और इन ए पोस्ट ऑफ एन समथिंग हायर अथॉरिटी. तो यू पावर कम इट सेल्फ टू यू. आपके पास अपने आप पावर हो जाएगी. और पावर आप इसका किस लिए यूज करोगे? आप किसी कलीग पे भी यूज कर सकते हो, किसी अदर पर्सन पे अपने उस पोस्ट का यूज कर सकते हो. एंड यू कैन यूज योर पावर इन योर ओन वे. तो ऑल दीज पर्सन हैव पावर. All these persons have power and they can use their power in their own way. आप चाहे तो उसे negative way में या positive way में use कर सकते हैं. तो as we discussed, power क्या है? Power is the ability to fulfill our wishes, to fulfill our desire. Power is the ability to influence the behavior of person in our own way. कि उसको हम अपने कि उसको हम इतना इम्पैक्ट उस पर हमारा इतना इम्पैक्ट हो जाए कि हम उसको है ना वो हमारे लिए ही काम करे, इतना इन्फ्लुएंस्ड कर दें उसे कि ही कैन वर्क फॉर इन आर वे. पावर अकॉर्डिंग टू इंडियन पॉलिटिकल्स हैज वी ऑलरेडी डिस्कस कि पावर की हमने यहाँ बात कर ली कि वॉट इज पावर. लेकिन पावर पॉलिटिकल पावर पॉलिटिकल साइंस में पावर क्या है? व्हाट इज पावर इन पॉलिटिकल साइंस में पावर क्या है? एज वी नो दैट वी कांट स्टडी इकोनॉमिक विदाउट स्टडिंग फाइनेंस. फाइनेंस की स्टडी में हम इकोनॉमिक नहीं पढ़ सकते. दैट मीन वी कांट स्टडी सोशियोलॉजी विदाउट स्टडिंग सोसाइटी के बिना हम सोशियोलॉजी को नहीं पढ़ सकते. इन सेम वे वी कांट स्टडी पॉलिटिकल साइंस विदाउट स्टडिंग पावर. तो पावर का ये रोल है कि पॉलिटिकल साइंस है तो पावर है
और अगर पावर को पॉलिटिकल साइंस को बिना पावर को पढ़े हम नहीं पढ़ सकते. तो हैंस देयर आर सो मेनी थिंकर्स हु डिस्क्राइब हु डिफाइन हु गिव देयर अप्रोचेस ऑन द पावर ऑन देयर ओन बेसिस ऑन देयर ओन पॉइंट ऑफ व्यू. उन्होंने पावर को किस तरह से लिया और किस तरह से डिफाइन किया. एज वी नो फ्रॉम ट्रेडिशनल फॉर्म अगर टाइम के पीछे जाए तो वी कैन सी दैट रामा इन रामायण रामा एंड रावण बोथ हैव पावर्स एंड दे यूज देयर पावर्स इन ओन देयर वे इन नेगेटिव फॉर्म और इन ए पॉजिटिव फॉर्म दे हैव देयर पावर्स. सो रामा हैव कंसिडर हैज ए इनकार्नेशन ऑफ विष्णु. सो ही हैज इट्स डिवाइन पावर. वो एक अवतार थे विष्णु का. सो उनके पास क्या थी, उनके पास डिवाइन पावर थी और उन्होंने इस पावर को मैजिकल वे में यूज करते थे. तो इन एंशियंट टाइम वी कैन से दैट देयर इज मैजिकल पावर्स होती थी. पावर इन ए फॉर्म ऑफ एरो के फॉर्म में पावर होती थी. सो दे कैन यूज देयर पावर इन ए गुड वे और इन ए बैड वे. लेकिन फ्रॉम टाइम ट्रेवल नाउ इन प्रेजेंट एरा देयर इज नो डिवाइन पावर. हमारे पास कोई डिवाइन पावर नहीं है, कोई मैजिकल पावर नहीं है. तो व्हाट टाइप पावर ऑफ वी हैव, वी हैव इकोनॉमिक पावर, वी हैव फाइनेंशियल पावर. इफ अगर हम फाइनेंशियल स्ट्रांग है तो हमारे पास फाइनेंशियल पावर है. हम इतने पैसे वाले कि हम कुछ भी करवा सकते हैं. नाउ वी हैव इफ वी आर ऑन एन लीगल पोस्ट, किसी पोस्ट पे हैं, किसी हाई अथॉरिटी पे हैं, तो वी हैव अ पावर्स. तो हमारे पास उसकी पावर होती है, अपने पोस्ट की पावर होती है. एंड वी हैव एक्चुअल फिजिकल स्ट्रेंथ, जैसे माफिया डॉन दे ऑल्सो हैव पावर्स. तो दे ऑल यूज पावर इन देयर ओन वे. तो लेट्स डिस्कस what thinkers think about the power in their own way. Jab unke time pe, at their time, what they think, what is power is. So let's discuss here. चलो यहाँ पर देखते हैं कि वो लोग अपने समय में पावर को कैसे देखते थे और कैसे उसको उन्होंने डिफाइन किया, कैसे उसको अपने बारे में बताया. लेट्स सी नाउ हमारे जो फर्स्ट है, जो फर्स्ट इंडियन थिंकर है वो है कौटिल्य. तो वॉट ही सैड अबाउट पावर इज दंड मूलास्ति विद्य तस्य मेयता लोक यात्रा. उन्होंने पावर को किसमें लिया है, इन द फॉर्म ऑफ पनिशमेंट. Kautilya said in his book Arthshastra that main base of the whole human life is depend upon punishment power. कि क्या है आपकी होल लाइफ किस पे डिपेंड है, पनिशमेंट पावर पे. कि राजा के पास कैसी पावर होनी चाहिए, दंड की पावर, पनिशमेंट पावर होनी चाहिए. ही शुड हैव द पावर ऑफ पनिशमेंट टू रूल द किंगडम, टू रूल द स्टेट. उसके पास एक स्टेट को चलाने के लिए पनिशमेंट पावर होनी चाहिए. टू डील विद प्रॉब्लम्स ऑफ स्टेट, स्टेट की प्रॉब्लम्स को, सिचुएशंस को डील कर, कंडीशंस को डील करने के लिए उसके पास कौन सी पावर होनी चाहिए, पनिशमेंट पावर. तो कौटिल्य पावर को किस फॉर्म में देखते हैं, पनिशमेंट के फॉर्म में. आफ्टर दैट मनु, सेकेंड आवर इंडियन थिंकर कौन से हैं, मनु. तो मनु ने क्या कहा, मनु सेड अकॉर्डिंग टू मनु स्मृति के अकॉर्डिंग पावर कहां से जनरेट हुई, ऑरिजिन कहां से उसका, भगवान से, यानी डिवाइन पावर. वो किसमें बिलीव करते थे, डिवाइन पावर में. और वही पावर किसको मिली, वो कहते थे किंग को. किंग के पास क्या है, किंग के पास भी पनिशमेंट पावर है एंड ही कैन रूल अकॉर्डिंग टू डेट पावर ऑन हिज किंगडम. उस पावर के अकॉर्डिंग वो इस किंगडम पे रूल कर सकते हैं और कैन रेगुलेट द रिलीजन, और रिलीजन को, धर्म को चला सकते हैं. ही कैन रेगुलेट द रिलीजन अकॉर्डिंग टू द पावर ही हैज बाय द पावर ऑफ पनिशमेंट, बाय द पावर ऑफ पनिशमेंट की पावर के थ्रू. और इफ ही यूज दिस पावर इन ए रॉन्ग वे हिज स्टेट गेट डिस्ट्रॉयड. अगर वो उसका ना गलत यूज करते हैं अपनी पावर का, तो उनका स्टेट क्या होगा, डिस्ट्रॉयड हो जाएगा, खत्म हो जाएगा. नाउ आफ्टर इंडियन पॉलिटिकल थिंकर्स, वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर्स ने भी अपने ना व्यूज दिए. उनका भी उनकी भी व्हाट दे थिंक अबाउट है ना पावर, वो पावर के लिए क्या सोचते थे. लेट्स डिस्कस हियर. प्लेटो, एरिस्टोटल, मैक्यूवली एंड थॉमस हॉब्स सबने पावर की बात की है. ऑल सैड अबाउट द पावर्स एंड अकॉर्डिंग टू दैम व्हाट इज पावर, दे बिलीव इन एब्सोल्यूट पावर. ये किसमें बिलीव करते थे, दे बिलीव इन एब्सोल्यूट पावर एंड दे गिव एब्सोल्यूट पावर टू किंग. किंग को पूरी एब्सोल्यूट पावर इन्होंने दे दी थी. प्लेटो, फिलोसफर किंग को है ना देते हैं सारी पावर्स. एरिस्टोटल ऑल्सो गिव्स पावर्स टू एन स्टेट एंड किंग. एंड मैकियावेली क्या करते हैं, मैकियावेली भी पावर स्टेट को देते, किंग को देते कि ही हैज ऑल द पावर्स टू रेगुलेट द स्टेट अकॉर्डिंग टू हिज ओन विशेज. मैकियावेली द फर्स्ट हु एक्सेप्ट द सेंट्रल रोल ऑफ पावर इन पॉलिटिक्स. पहली बार जिसने
पॉलिटिक्स के पावर की बात करी इन पॉलिटिक्स में, वो कौन थे? मैकियावेली थे, हु थिंक्स अबाउट द सेंट्रल रोल ऑफ पावर इन पॉलिटिक्स, कि पॉलिटिक्स का पावर में, पावर का पॉलिटिक्स में बहुत बड़ा रोल है। थॉमस हॉब्स ने भी लेवियाथन में कहा है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी एब्सोल्यूट पावर दी है, एक बहुत शक्तिशाली राजा का कैरेक्टर पिक्चराइज किया उन्होंने, कि बहुत ही शक्तिशाली राजा होना चाहिए, द मोस्ट पावरफुल किंग एंड ही हैज ऑल द पावर्स एंड हैज ऑल द रूल्स, ही हैज पावर ऑन द रिलीजन एंड ऑन द पॉलिटिक्स, यानी कि पॉलिटिक्स और धर्म रिलीजन पर भी किसकी किसका चलेगा, राजा, राजा फॉलो करेगा धर्म को भी और पॉलिटिक्स को भी, उन्होंने सारी शक्तियां किस, ही गेव हिज ऑल द पावर्स टू किंग, बट मैकियावेली कीप पॉलिटिक्स एंड रिलीजन्स अवे फ्रॉम द होल्ड ऑफ किंग, किंग किंग के ना पावर से उन्होंने अलग रखा है किसको, रिलीजन को एंड पॉलिटिक्स को, उन्होंने दोनों को मिक्सअप नहीं किया। आफ्टर दैट अब हमने वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर यानी कि एंशियंट टाइम ट्रेडिशनल जो पीरियड में व्हाट थिंकर्स थिंक अबाउट, व्हाट इंडियन थिंकर्स थिंक्स, व्हाट वेस्टर्न थिंकर्स थिंक्स अबाउट पावर, वी ऑलरेडी स्टडीड इट हियर, नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी द मॉडर्न अप्रोच, इन मॉडर्न अप्रोच व्हाट पॉलिटिकल थिंकर्स थिंक अबाउट द पावर, वी आर गोइंग टू स्टडी इट, वो लोग मॉडर्न अप्रोच में पावर को लेकर क्या सोचते थे, हम अब यहां पर पढ़ेंगे। तो हैरोल्ड ओसवाल्ड डिफाइन पावर, वो पावर को लेकर क्या सोचते थे, हैरोल्ड ओसवाल्ड इन हिज बुक हु गेट्स व्हाट व्हेन एंड हाउ में बताया है, डिफाइन गिव हिज पॉइंट ऑफ व्यू ऑन पावर, द कॉन्सेप्ट ऑफ पावर इज द मोस्ट फंडामेंटल इन द होल पॉलिटिकल साइंस, द पॉलिटिकल प्रोसेस इज द शेपिंग डिस्ट्रीब्यूशन एंड एक्सरसाइज ऑफ पावर। व्हाट हैरोल्ड ओसवाल्ड से कि द कॉन्सेप्ट जो है पावर का वो मोस्ट फंडामेंटल इन होल पॉलिटिकल साइंस में, एक मौलिक है, यानी कि क्या है उसका एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट रोल है, पावर का बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल है पॉलिटिकल साइंस में, एंड द पॉलिटिकल प्रोसेस इज द शेपिंग डिस्ट्रीब्यूशन एक्सरसाइज ऑफ पावर, और पॉलिटिकल प्रोसेस है ही क्या, क्या है, कैसे चलेगा स्टेट, हाउ स्टेट वर्क्स, हाउ स्टेट रेगुलेट्स, स्टेट किंगडम किस पे चलता है, पावर पे चलता है, पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल साइंस चलती किस पे है, पावर पे चलती है। So the political process is the shaping, distribution, exercise of power. Political process क्या है? Power को shape देना. How you use the power, the way you use the power. Distribution, how you distribute power. कैसे आप है ना power को distribute करते हो, कि है ना that person, इस person ये work करेगा, उसके पास ये power होगी, that person has this power, उस person के पास ये power होगी, आप कैसे distribute करते हो, exercise of power. कैसे पॉलिटिकल साइंस में आप एक्सरसाइज करते हो पावर को, ये सब उन्होंने क्या किया, हु गेट्स व्हाट व्हेन एंड हाउ, कि कौन किसके पास कितनी पावर होगी, कौन उस पावर को कितना यूज करेगा और कैसे यूज करेगा, ये सब उन्होंने क्या बताया है, उन्होंने पावर को इस तरह से डिफाइन किया है। पावर क्या है, पॉलिटिकल प्रोसेस को चलाने का एक तरीका है, इज अ वे टू टू रेगुलेट द पॉलिटिकल प्रोसेस। So, in his book, Who Gets What, When and How, he distributes the power and shaping and exercise the power in political process. After that, modern approach mein aate hain, MacIver, a famous thinker. By the possession of power, we mean the capacity to centralize, regulate or direct the behavior of persons or things. The possession of power kya hai? We mean the capacity. पावर, अगर आपके पास पावर है, यू पोजेस्ड पावर, दैट मीन्स यू हैव द एबिलिटी और कैपेसिटी टू इन्फ्लुएंस द पर्सन बाय योर बाय इन्फ्लुएंस द बिहेवियर ऑफ ए पर्सन इन योर ओन वे, आप उससे वो काम करवा सकते हैं जो आप उससे करवाना चाहते हैं, इफ यू पोजेस अ पावर, अगर आपके पास पावर है तो यू कैन सेंट्रलाइज, रेगुलेट एंड डायरेक्ट द बिहेवियर ऑफ पर्सन, पर्सन की बिहेवियर को आप सेंट्रलाइज कर सकते हो, उसे चेंज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, रेगुलेट कर सकते हो, चला सकते हो एंड डायरेक्ट कर सकते हो कि दैट पर्सन वर्क्स अकॉर्डिंग टू योर ओन विशेस, द पर्सन गेट सो मच इन्फ्लुएंस्ड बाय यू दैट ही वर्क्स अकॉर्डिंग टू योर ओन विशेस, कि वो आपके विशेस पे काम करना शुरू कर देता है, एंड दैट्स हिज बुक द वेब ऑफ गवर्नमेंट इन विच ही डिस्क्राइब द रोल ऑफ पावर इन पॉलिटिकल साइंस। आफ्टर दैट आते हैं एफ के ऑर्गन्स की, इन्होंने पावर के बारे में क्या कहा है, दोज हु सैड पावर दे कैन इन्फ्लुएंस द कंडक्ट द अदर्स
conduct of the others more easily than those who do not possess power. How he thinks about power. वो power के बारे में क्या सोचते हैं कि power क्या है? Power वो है कि आप किसी के conduct को, किसी के behavior को इतना influence कर दो कि वो क्या करे, वो आपके according चलने लग जाए more easily than those who do not possess power. वो व्यक्ति जिसके पास power है, who has power, can influence the behavior of conduct of other person more easily than the person who do not have power. जिसके पास पावर नहीं है, वो पर्सन जिसके पास पावर है वो दूसरे को इतना प्रभावित और इतना चेंज कर सकता है उसके माइंड को, उसके बिहेवियर को, कि बाय यूजिंग हिज पावर को यूज कर उससे बेटर, उससे ज्यादा जिसके पास पावर नहीं है, उस पर्सन के कंपैरिजन जिसके पास पावर नहीं है, उसके कंपैरिजन जिसके पास पावर है वो दूसरे व्यक्ति के बिहेवियर को, उसके कंडक्ट को चेंज कर सकता है अपनी अकॉर्डिंग. So, according to AFK Goransky, that is power. और ये उन्होंने बात कही है, he said all these things about power in world politics in his book. Next, international accept. We had already studied the Indian political thinkers in our traditional point of view. हमने देखा Western political thinkers की Western में क्या in traditional time what they think about the power. Modern approach भी देखा कि modern approach में power को लेकर क्या लोगों की thinking थी, what they think about the power. And now we have international accept कि international way में उनकी power को लेकर क्या thinking थी. So define power. Here is Morgenthau. उनकी बुक है पॉलिटिकल्स अमंग नेशंस. हिज बुक इज पॉलिटिक्स अमंग नेशंस. ही डिफाइंड पावर एज द साइकोलॉजिकल रिलेशन बिटवीन दोज हु एक्सरसाइज इट एंड दीज ओवर होम इट एक्सरसाइज. डिफाइंड पावर, उन्होंने पावर को डिफाइन क्या किया है कि एक साइकोलॉजिकल रिलेशन है. क्या बात, एक साइकोलॉजिकल रिलेशन बताया है लोगों के बीच में. बिटवीन दोज हु एक्सरसाइज इट, वो जो पावर का यूज करते हैं, एंड दोज हुम इट इज एक्सरसाइज, और जिन पे पावर का यूज हो रहा है. देख, वी कैन सी इम्पैक्ट ऑफ पावर को हम इस तरह से देख सकते हैं कि टीचर आया, टीचर क्लास में आता है, यू स्टार्ट स्टडिंग, आप है ना बिल्कुल है ना, जब तक टीचर नहीं है तब तक आप है ना खूब शैतानी कर रहे हैं, खूब खेल रहे हैं, खूब है ना अपने अकॉर्डिंग है ना वर्क कर रहे हैं, इधर से उधर उधर अपनी सीट पे नहीं बैठे हैं. लेकिन वेन टीचर कम्स एंड गेट एंटर इन द क्लास, जैसे ही वो एंटर होता है क्लास में, आप है ना बिल्कुल डिसिप्लिन में आ जाते हो, अरे ना कैसे एज ए डिसिप्लिन स्टूडेंट की तरह बिहेव करने लग जाते हो, आप अपनी सीट पे बैठ जाते हो. तो वो क्या है, वो पावर है, वो टीचर की पावर है, उसका इम्पैक्ट आप पे इतना है कि आप उसके अकॉर्डिंग वर्क करने देते हो. तो बिटवीन एक साइकोलॉजिकल, इसे हम क्या कहेंगे, साइकोलॉजिकल रिलेशन कहेंगे. किसके बीच में, टीचर और स्टूडेंट के बीच में एक साइकोलॉजिकल रिलेशन है कि आप अकॉर्डिंग उसके अकॉर्डिंग वर्क कर रहे हो. टीचर को देखकर जब आप एकदम सीधे खड़े हो जाते हो और है ना उसको ग्रीट करने लग जाते हो, उसको रिस्पेक्ट देने लग जाते हो, तो एक साइकोलॉजिकल वे है कि आपको पता है कि टीचर के पास वो पावर है कि वो आपको कैसे भी आपको डील कर सकता है. ही हैज पावर टू डील विद यू. सो आपके उसका क्या है, इम्पैक्ट भी है, पावर भी है टीचर का कि आप उसके अकॉर्डिंग वर्क करने लग जाते हो. तो इसके कहते हैं दैट इज कॉल्ड psychological relation between those person who exercise it and those whomever it exercise. Like we follow the rules of our parents, कि हम parents के father आते हैं, उनके rules को follow करते हैं, अगर उन्होंने कह दिया कि चीज नहीं होनी है तो वो नहीं होती. That is called the power. उसको भी हम power ही कहेंगे कि वो power इस तरह से है कि हमें ना साइकोलॉजिकल वे में समझ रहे हैं कि हमारे पापा के पास वो पावर है कि अगर हमने कुछ किया तो उसका हमें रिजल्ट भी अच्छा मिल जाएगा. अगर हम शैतानी करेंगे या हम कुछ भी करेंगे, अगर हम अगेंस्ट पापा के विशेष के फादर के अपने फादर के विशेष के अगेंस्ट जाएंगे तो उसका रिजल्ट भी हमें अच्छे खासा मिल जाएगा. सो अकॉर्डिंग टू देम मॉर्गेंथ्यू के लिए पावर क्या थी, एक साइकोलॉजिकल रिलेशन है बिटवीन द पर्सन हु एक्सरसाइज इट एंड दोज हुमेवर इट एक्सरसाइज. आफ्टर दैट कॉन्सेप्ट ऑफ पावर इज परहैप्स द मोस्ट फंडामेंटल इन द होल पॉलिटिकल साइंस. ये किसने कहा है, इट्स सेड बाय अब्राहम कैपला ने कहा है इन इस बुक पावर एंड सोसाइटी में. अब वो पावर को कैसे जोड़ते हैं, वो पावर को सोसाइटी से जोड़ते हैं फॉर द डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी, फॉर द टू अंडरस्टैंड द सोसाइटी वी कैन यूज पावर, टू रेगुलेट द सोसाइटी वी हैव टू यूज पावर, टू रेगुलेट द स्टेट वी कैन यूज अ पावर. पावर को ले सकते कि हैज बी नो डेट जो सुपीरियर पावर्स हैं, जैसे यूएसए है,
यूएसएसआर है, रशिया एंड अमेरिका, दे बोथ हैव पावर्स, तो उनका इन्फ्लुएंस जो है, इन्फ्लुएंस कैसा है उनका, पावर का, उनके पास पावर है, न्यूक्लियर पावर है, वी हैव पावर, लेकिन वी कैन शो इट टू यू. हम साइकोलॉजिकल वे में समझ जाते हैं कि इनके पास पावर है और ये पावर का यूज कैसे कर सकते हैं. दीज डेवलप्ड कंट्रीज कैन यूज देयर पावर ऑन डेवलपिंग कंट्रीज पे यूज कर सकते हैं, जो उनसे स्मॉल कंट्रीज हैं उन पे यूज कर सकते हैं. दे कैन रेगुलेट देम अकॉर्डिंग टू देयर विशेस, कि उनके अकॉर्डिंग से चला सकते हैं. लाइक चाइना यूजेज दिस पावर ऑन नेपाल. सो सेम वे इंटरनेशनल एक्सेप्ट भी है कि लोग क्या है, जो बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं, द बिग कंट्रीज, जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, दे यूज देयर पावर्स टू सप्रेस द स्मॉल कंट्रीज. दे कैन यूज देयर पावर टू सप्रेस द स्मॉल कंट्रीज. तो दिस इज द वे टू डील विद द सोसाइटी. उन्होंने पावर को किससे जोड़ा है, सोसाइटी से जोड़ा है, कि टू अंडरस्टैंड द वे कि आप इतने शक्ति इतने पावरफुल हो जाओ, यू हैव टू बिकम सो मच पावरफुल दैट यू कैन चेंज द वैल्यूज एंड बिहेवियर ऑफ सोसाइटी अकॉर्डिंग टू योर ओन विश. आफ्टर दैट after discussing the all these accepts of modern approach and international accepts, now we are going to study the meaning, actual meaning of power. So actual meaning of power kya hai, scholars views on different accepts of power. Scholars ki view kya hai power ko lekar, let's see MacIver kya kehte hai power ko lekar. Power is a multilateral element. Kya hai multilateral element? Bahupakshiya tatva hai. कि पावर का स्कोप क्या है, बहुत बड़ा है. वी कांट डिफाइन पावर इन ए सिंपल वे. पावर हैज ए वाइड स्कोप, उसका वाइड बहुत बड़ा दायरा है, वाइड स्कोप है, एंड यू कैन डिफाइन इट इन ए सिंपल वे में डिफाइन नहीं कर सकते. पावर को हम किसी बहुत सारी वेज में यूज कर सकते हैं, लाइक इन इकोनॉमिक वे, इन ए सोशल वे, इन ए फाइनेंशियल वे, इन ए एक्चुअल फॉर्म, इन्हें मिलिट्री वे, मिलिट्री की तरह यूज कर सकते हैं, मिलिट्री वे में यूज कर सकते हैं. तो पावर के क्या है, स्कोप्स बहुत ज्यादा है. इन ए पॉलिटिकल वे इट्स डिफरेंट फ्रॉम पॉलिटिकल वेज. अगर हम देखें पॉलिटिकल वे में इसका पावर का यूज अलग है, फाइनेंशियल वे में देखें तो पावर का यूज अलग है, एक्चुअल फॉर्म में देखें, स्ट्रेंथ के फॉर्म में देखें तो पावर का यूज अलग है. तो पावर क्या है, एक बहुत बड़ा मल्टीलेटरल एलिमेंट है. After that, Manu क्या कहते हैं, protecting religion by punishment. Power क्या है, according to him, power is a way to protect religion by punishment. धर्म को punishment के through protect करना क्या है, power है, according to Manu. तो here we can see the different views of different thinkers on power. Hobbes क्या सोचते power के बारे में, how he define power, human general nature को मानते हैं कि power क्या है, human general nature है. The person was running under the fear, so that power is needed to get free from fear. Human general nature क्या है, आदमी डरता है, डर, भय, भय है आदमी के अंदर, भय है. The person is fearful. वो कैसा है, fearful है, and to come from that fear, to overcome from that fear, इस fear से उभरने के लिए, to overcome from that fear, he use power. वो किसका इस्तेमाल करता है, power का use करता है. अगर है ना कोई आदमी है ना बहुत लीन है और है ना पतला, लीन है, वीक है, तो ऑफकोर्स वो है ना अपने स्ट्रांग वाले से डरेगा. लेकिन द स्ट्रांग वन ही गेट अफ्रेड ऑफ द स्ट्रांग वन. सो ही हिमसेल्फ डेवलप्ड हिज सेल्फ. वो अपने आप अपनी फिजिक्स को डेवलप करेगा, अपने आप को स्ट्रांग करेगा टू डील विद द स्ट्रांग वन. स्ट्रांग वन से डील करने के लिए वो अपने आप को डेवलप करेगा, अपने आप को स्ट्रांग करेगा, ताकि वो उससे अफ्रेड ना हो सके, उससे डरे नहीं. सो अकॉर्डिंग टू हॉब्स पावर क्या है, पावर क्या है, व्हाट इज पावर अकॉर्डिंग टू हॉब्स. हॉब्स के अकॉर्डिंग पावर है, पावर की ह्यूमन नेचर हैज ए जनरल नेचर है ह्यूमन नेचर का, कि वो फियरफुल है, वो डरता है, एंड ही नीड्स पावर टू गेट अवे, टू ओवरकम फ्रॉम डेट फियर. उस फियर से उभरने के लिए उसको पावर की जरूरत है. पावर इन ए पॉसिबिलिटी ऑफ यूजिंग फोर्स. अब पावर क्योंकि हम पावर तो हम यूज कर रहे हैं, पावर कैसे यूज कर सकते हैं, फोर्स के फॉर्म में भी हम पावर यूज कर सकते हैं. वी कैन यूज ए पावर इन ए फोर्स फॉर्म. मॉर्गेंथो ने कहा है, बाय पावर वी मीन द पावर ऑफ मैन ओवर माइंड्स एंड एक्शंस ऑफ अदर मैन. हम पावर को कैसे यूज करते हैं, दूसरे की माइंड्स पे कंट्रोल कर, दूसरे के एक्शंस को कंट्रोल कर. और वी कैन, हाउ कैन वी डू दैट, अगर इफ आई हैव ए गन, आई हैव पावर टू किल समवन. मेरे पास गन है तो ऑफकोर्स आप मुझसे डरोगे, आप मेरे से डर भी सकते हो और शायद ना भी डरो,
तो इट्स डिपेंड ऑन मी कि हाउ आई यूज दिस पावर, कि मैं इस पावर को कैसे यूज कर सकती हूँ. इफ आई हैव ए गन तो मैं इस पावर को कैसे यूज करूंगी, इन ए गुड वे, इन ए पॉजिटिव वे और इन ए नेगेटिव वे. तो इट्स डिपेंड्स ऑन मी. तो पर जो सामने वाला व्यक्ति है, द पर्सन हु इज स्टैंडिंग बिसाइड मी या स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ मी, वो डरेगा उस गन को देखकर, क्योंकि उसके दिमाग में क्या चल रहा है कि ये इस गन का इस्तेमाल कैसे भी कर सकती है, एक अच्छे मिर्च पे भी चला सकती है या फिर यह नहीं भी करे. तो उसके साइकोलॉजिकल वे में क्या होगा, वो डर बैठ जाएगा, उस गन को देखकर वो डर जाएगा. तो डेट इज कॉल्ड पावर. वो एक पावर है जिसका इफेक्ट किस पे पड़ रहा है, सामने वाले पर पड़ रहा है. तो डेट्स मॉर्गेंथो, इन दैट वे मॉर्गेंथो डिफाइन पावर. मैकाइवर पावर को क्या कहते हैं, बाय द पोजिशन ऑफ पावर वी मीन द कैपेसिटी टू सेंट्रलाइज, रेगुलेट और डायरेक्ट द बिहेवियर ऑफ पर्सन और थिंग. की पोजिशन ऑफ वही की पावर से हम क्या कर सकते हैं, दूसरे के सेंट्रलाइज, दूसरे के बिहेवियर को सेंट्रलाइज एंड रेगुलेट और डायरेक्ट कर सकते हैं, उसको कंट्रोल कर सकते हैं उसके बिहेवियर को थ्रू पावर. अगर हमारे पास वी कैन, अगर हम कहें कि हमारे पास न्यूक्लियर पावर है तो क्या होगा, लोग डर जाएंगे, हाँ भाई इनके पास भी न्यूक्लियर पावर. हम उसका यूज नहीं कर रहे लेकिन हम बता रहे हैं कि वे हैव पावर, कि हमारे पास भी पावर है एंड वी कैन यूज इट इफ यू यूज इट. अगर आप यूज करोगे तो हम भी उस पावर का यूज कर सकते हैं. सो इट्स डिफाइंड कि हम पावर के थ्रू दूसरे के बिहेवियर को चेंज कर सकते हैं, दूसरे को अपने अकॉर्डिंग चला सकते हैं. लाइक कि है ना, इफ आई एम ऑन ए पोस्ट, इफ आई एम ए बॉस ऑफ सम कंपनी, तो मैं किसी को कलीग को कोई भी ऑर्डर दूंगी तो वो ऑर्डर वो वे ना मानेगा और उसके अकॉर्डिंग चलेगा. वो क्या पावर है, इट शोज द इम्पैक्ट ऑफ पावर. ये पावर को इम्पैक्ट को दिखाता है कि वो मुझसे डरेगा और मेरे अकॉर्डिंग, मेरे विशेष के अकॉर्डिंग और मेरे ऑर्डर के अकॉर्डिंग काम करेगा. तो डेट इज कॉल्ड पावर टू कंट्रोल द बिहेवियर ऑफ अदर पर्सन. तो पावर को हम कैसे यूज कर सकते हैं, वी कैन पावर को कैसे डिफाइन किया है. सो मैकाइवर, इन द फॉर्म ऑफ मैकाइवर पावर क्या है, मल्टीलेटरल एलिमेंट है, बहुत बहुपक्षीय तत्व है और उसका एक बहुत बड़ा एक दायरा है. वी कैन डिफाइन इट इन ए सिंपल वे. अकॉर्डिंग टू मनु पावर क्या है, टू रेगुलेट द, टू प्रोटेक्ट द रिलीजन बाय पनिशमेंट. हॉब्स क्या है, हॉब्स कहता है टू ओवरकम फ्रॉम योर फियर वी नीड पावर. After that, मॉर्गेंथो पावर को किस फॉर्म में लेते हैं, फोर्स के फॉर्म में लेते हैं. एंड माई पावर मीन्स द पावर ऑफ मैन टू कंट्रोल अदर माइंड, टू कंट्रोल अदर्स बिहेवियर इज कॉल्ड पावर अकॉर्डिंग टू मॉर्गेंथो एंड मैकाइवर. द नेक्स्ट वन इज डेफिनेशन ऑफ पावर बाय रॉबर्ट ए डहल, अ फेमस थिंकर. हिज बुक हु गवर्न्स, हियर इज हिज बुक हु गवर्न्स. So, according to Robert Hall, power is here conceived as a relation in which of A has power over B to the intent that he can get B to do something that B would not otherwise do. It's a long quote, lekin I make you understand it. Power is here conceived as a relation. Power kya hai? Yahan par ek relation hai A aur B ka, jisme A ke paas power hai aur wo power has power over B. Aur kiske upar hai? B ke upar hai. A has power over B to that extent, इतने हद तक है that he can get B to do something that B would not otherwise do. कि वो B से इस हद तक पावर का उसका इम्पैक्ट है उसके ऊपर कि वो B से फोर्स कर सकता है कि वो चीज करे जो वो करना नहीं चाहता है. अगर मेरे पास, अगर जैसे हैज टेक एग्जाम्पल कि किसी के पास गन है और कोई भी जैसे डाकू होता है, माफिया होते हैं कि है ना, वो गन पे दिखाकर पॉइंट उस पे गन पॉइंट पे आपको रखकर आपको फोर्स करता है कि आप ये काम करो, आप इसको ऐसे करो, आपको डरा देते हैं. जैसे वी कैन सी द किडनैपिंग एंड टेररिस्ट अटैक होता है तो उसमें हम डर जाते हैं. दे यूज पावर, दे यूज पावर ऑफ गन टू मेक अस फियर. तो हमको डराने के लिए वो पावर का यूज करते हैं, गन का यूज करते हैं और उससे आप डर जाते हैं, लोग डरते हैं और उनके अकॉर्डिंग, किडनैपर्स के अकॉर्डिंग या उस टेररिस्ट के अकॉर्डिंग वर्क करते हैं. तो वो क्या है, पावर का इस हद तक यूज है बी पर, इस टू दैट एक्सटेंट दैट बी वो काम करेगा जो वो करना नहीं चाहता है. दैट इज कॉल्ड पावर अकॉर्डिंग टू रॉबर्ट ए डहल. सो इज दैट क्लियर, व्हाट इज पावर. नाउ अकॉर्डिंग टू एरिक कॉफमैन, द एसेंस ऑफ द स्टेट इज मैक्टन फाल्टंग डेवलप्ड इंक्रीज एंड डिस्प्ले ऑफ पावर. तो एसेंस स्टेट का मैक्टन क्या है, एसेंस ऑफ स्टेट का अंश क्या है, मैक्टन फाल्टंग है, मीन्स
डेवलपमेंट इंक्रीज एंड डिस्प्ले ऑफ पावर. स्टेट का क्या है? स्टेट का अंश ही है, मतलब ही है कि पावर को डेवलप करना. स्टेट का मेन वर्क क्या है? पावर को डेवलप करना, इंक्रीज करना एंड डिस्प्ले करना अकॉर्डिंग टू एरिक कॉफमैन. तो एरिक कॉफमैन ने पावर को किस वे में लिया है कि स्टेट के पास एक पावर है और स्टेट के पास पावर है कि वो उसको डिस्प्ले करता है. जैसे वी कैन हैव ए न्यूक्लियर पावर, हम दिखा सकते हैं कि हमारे पास न्यूक्लियर पावर है, हम उसका यूज नहीं कर सकते लेकिन हम पावर को दिखा रहे हैं कि वी आर स्ट्रांग, वी आर पावरफुल, दैट वी हैव ए न्यूक्लियर पावर ऑल्सो. कि आप ही के पास नहीं है, हमारे पास भी न्यूक्लियर पावर है, हमारे पास भी ऐसे वेपन है, हम और भी हमारे पास इक्विपमेंट्स है दैट मेक्स अस पावरफुल. कि हमारे पास भी पावर है और हम उसे डिस्प्ले कर रहे हैं लेकिन हम उसका यूज नहीं कर रहे हैं. और स्टेट क्या है? डेवलप करता है बाय मेकिंग सच टाइप ऑफ वेपन्स, बाय टेकिंग सच टाइप ऑफ न्यूक्लियर पावर. वी आर डेवलपिंग आवर पावर ऑफ द स्टेट. कि इस तरह के इक्विपमेंट्स बनाकर, इस तरह की ना चीजों को बदलकर हम क्या कर रहे हैं, स्टेट को पावर को डेवलप कर रहे हैं, स्टेट की पावर को डेवलप कर रहे हैं और उसकी पावर को बढ़ा रहे हैं. तो वी कैन अंडरस्टैंड दिस बाय दैट कि बाय न्यूक्लियर पावर वी आर डेवलपिंग इंक्रीजिंग एंड डिस्प्ले ऑफ पावर इन ए स्टेट. नाउ आफ्टर दैट वी हैव सम प्रैक्टिस क्वेश्चन, सो I hope you can answer them. The first question is, who get what, when and how the writer of book is? We already discussed it. So, who write this book? MacIver, Loswell, Organsky, Kaufman. Who write this book? Kisne likhi thi ye book? The right answer is Loswell. Now, the second question is, power is multilateral element. I already told you, who said this? Kisne kaha tha? MacIver ne. The right answer is MacIver. Now, after that, we are going to discuss the power and what is the difference between power and force. Power and force mein kya difference hai? Both force and power are the same thing or not? Kya power or force dono same thing hai? So, let's discuss kya hai? Is that true or wrong? The power is an ability to use force rather than its real use. According to Robert Burstead, power kya hai? एक एबिलिटी है फोर्स को यूज करने की रेदर देन इट्स रियल यूज. इसके पावर है, यू हैव पावर टू यूज फोर्स. आपके पास बंदूक है, दैट मीन्स यू कैन यूज इट, लेकिन आप उसका रियल यूज नहीं है, आप उसे यूज नहीं कर सकते. मीन्स यू हैव पावर टू यूज, यू हैव पावर एंड एबिलिटी टू यूज इट, लेकिन यू हैव पावर एंड एबिलिटी टू यूज गन बट यू कैन कांट यूज इट इन ए रियल वे. लेकिन आप चला नहीं सकते. अगर आप चलाते हो तो वो क्या होगा? क्राइम होगा और आप पर केस चलेगा. पुलिस वालों के पास भी इन केस वी कैन टेक एग्जाम्पल ऑफ पुलिस वालों के पास भी गन होती है, लेकिन आप उसको रॉन्ग वे में, इन ए नेगेटिव वे में यूज नहीं कर सकते हो. यू कैन यूज इट इन ए पॉजिटिव वे, जब आपको बहुत ज्यादा जरूरत हो तभी आप उसको यूज कर सकते हो. अदरवाइज यू कांट यूज इट इन ए वे यू वॉन्ट. जैसे आप एनकाउंटर्स होते हैं, जैसे फर्जी एनकाउंटर्स होते हैं, तो क्या होता है, पुलिस वाले फर्जी एनकाउंटर्स में उस क्रिमिनल को मार तो देते हैं लेकिन उनके बाद उनके पास इंक्वायरी बैठती है, उन पे भी है ना, उनकी भी चार्जशीट चलती है. सो यू कांट यूज योर फोर्स, मतलब आपकी पावर आपको फोर्स तो की यूज करने की एबिलिटी तो देता है लेकिन आप उसको यूज नहीं कर सकते. दैट इज द डिफरेंस बिटवीन पावर एंड फोर्स. मॉर्गेंथो क्या कहते हैं? अकॉर्डिंग टू मॉर्गेंथो, कंसीडर फोर्स एंड पावर आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. मॉर्गेंथो फोर्स एंड पावर को एक दूसरे से अलग करते हैं कि ये दोनों अलग अलग चीजें हैं, इनमें कोई भी मेल नहीं है, दे आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर्स, यू कांट मिक्स दैम. हैरोल्ड क्या कहते हैं? कंसिडर पावर एज ए मिलिट्री फोर्स. अकॉर्डिंग टू हैरोल्ड पावर क्या है? वो बिलीव करते हैं सैन्य शक्ति में, मिलिट्री फोर्स में बिलीव करते हैं. अकॉर्डिंग टू हिम मिलिट्री पावर क्या है? पावर इज रिजाइड्स इन मिलिट्री फोर्स में रिजाइड्स करती है. उनके लिए पावर क्या है कि अगर इफ यू आर ए सोल्जर, इफ यू आर इन मिलिट्री, देन यू हैव अ पावर. तो उनके लिए पावर क्या है? मिलिट्री फोर्स है, सैनिक फोर्स है. तो अकॉर्डिंग टू Burstead, Morgenthau एंड Horrell, दे डिफाइन देअर पावर एंड फोर्स इन देअर ओन वे, दे डिफ्रेंशिएट देम इन देअर ओन वे. तो लेट्स हैव एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लेते हैं हम यहाँ पर. पावर टू सेंटेंस इम्प्रिजनमेंट, पावर फोर्स को समझने के लिए हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं. पावर टू सेंटेंस इम्प्रिजनमेंट यानी कि आपके पास शक्ति है कि आप उसको जेल भेज सकते हो. टू इम्प्रिजन फोर्स हो जाता है, उसको जेल में डालना फोर्स हो जाता है.
यानी कि आप उस पर केस चला सकते हो, यू हैव पावर टू, आप केस चला सकते हो, उसका केस रजिस्टर कर सकते हो। लेकिन कभी होते पुलिस वाले छोटे छोटे जैसे पॉकेट मार हैं या उन लोगों को क्या करते, थोड़ी देर के लिए, एक दिन के लिए जेल में डाल देते हैं कि है ना उनको टू ट्रीट देम ए लेसन, तो लेसन सिखाने के लिए कि वो एक दिन में जेल में डाल दिया, तो डेट इज कॉल्ड फोर्स। उसको फोर्स कहते हैं कि पुलिस वाले ने बिना बात के किसी पे डंडा मार दिया, किसी पे ना किसी पे लाठी चार्ज कर दिया, तो दिस दैट इज कॉल्ड फोर्स। वो फोर्स है कि जब आपने देखा होगा कोरोना के टाइम पे ना लोग है ना मास्क नहीं पहन रहे थे, तो पुलिस वालों ने डंडा मारना शुरू कर दिया था, तो वो था दैट इज कॉल्ड फोर्स। आपके पास पावर थी लेकिन आप बिना बात के किसी को इस तरह से ट्रीट नहीं कर सकते, किसी को नहीं मार सकते, तो वो जो आपने उस डंडे का यूज किया उस टाइम पे, दैट इज कॉल्ड फोर्स। अ पावर टू पनिश द स्टूडेंट टू स्टैंड आउट ऑफ द क्लास। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेते हैं कि टीचर है, उसके पास पावर है कि वो पनिश कर सकता है स्टूडेंट को, क्लास से बाहर भेज सकता है, क्लास के अंदर खड़ा कर सकता है, लेकिन उसे क्या कहते हैं हम, पावर, कि आपके पास पावर है कि आप स्टूडेंट्स के संग कैसे भी डील करो, उसे कैसे भी ट्रीट करो, टू स्टैंड आउट ऑफ द क्लास, लेकिन उसे खड़ा कर बाहर निकाल देना वो फोर्स होता है, दैट इज कॉल्ड फोर्स। तब आप उसे वो चीज किस में टर्न हो जाएगी, फोर्स में बदल जाएगी, दैट इज कॉल्ड फोर्स, कि आपने उसे बाहर निकाल दिया, उसे अपने हाथ पकड़ा और बाहर निकाल दिया, ये आपका फोर्स है, ये आपने फोर्स यूज किया है। यहाँ पर ये आपका पावर खत्म हुआ और आपने क्या यूज किया, फोर्स। तो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन पावर एंड फोर्स। होप्स दैट मेक इट यू क्लियर। नाउ डिफरेंस बिटवीन, वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द डिफरेंस बिटवीन पावर एंड फोर्स हियर। पावर क्या है, पावर अनसीन है एंड फोर्स इज सीन। एज यू नो यू होल्ड, आप किसी पोस्ट पे है तो देन यू, दैट मीन्स यू होल्ड ए पावर, आपके पास पावर है, आप किसी पोस्ट पे हो या आप टीचर हो या बॉस हो प्रिंसिपल हो, आपके पास पावर है, लेकिन वो पावर दिखाई नहीं देती, लेकिन व्हेन यू यूज इट, इट्स फोर्स और इट इज, वी कैन सी इट, वो विजिबल है, वी कैन सी इट, हम इसे देख सकते हैं। जब हम उस पावर को, जब तक वो हमारे पास है वो दिखाई नहीं दे रही, लेकिन जैसे हमने वो फोर्स में टर्न हुई वो हमें दिखाई दे रही है, वी कैन सी इट, इट इज विजिबल। आप उस पावर को किसी को है ना डांटने के लिए यूज करते हो तो वो दिखाई देता है कि आपने फोर्स किया, किसी को बाहर निकाल रहे हो तो फोर्स किया है। एज आई गेव यू एग्जाम्पल ऑफ डंडा जो कोरोना के टाइम पे जो ट्रीट किया था पुलिस वालों ने पब्लिक को, वो क्या था, वो फोर्स था और उनके पास पावर है। इफ यू हैव ए स्टिक टू दैट मीन्स यू हैव पावर टू यूज इट, लेकिन जब आप उसको यूज करते हैं वो किसमें चेंज हो जाते हैं, फोर्स में। लेस कंपल्सिव है, जरूरी नहीं है, लेकिन मोर कंपल्सिव है, इसमें बहुत ज्यादा ताकत लगती है, पावर में इतनी नहीं लगती लेकिन फोर्स में ताकत लगती है। मच डिटेल्ड, पावर क्या है, पावर का दायरा बहुत बड़ा होता है। पावर आपकी, पावर क्या है, आपकी किसी पोस्ट पे हो तो प्रिंसिपल की पावर है, डायरेक्टर की पावर है, वो कहीं, या प्राइम मिनिस्टर की पावर, टेक एन एग्जांपल ऑफ प्राइम मिनिस्टर की पावर, तो पावर क्या है, उसकी पूरी कंट्री में चलती है, कंट्री के बाहर भी चलती है, लेकिन लिमिटेड टू कंपैरिजन। लेकिन फोर्स क्या है, फोर्स तो एक जगह आप खड़े होकर यहाँ पर यूज कर सकते हो। अगर मैं कोई टेबल खिसका, मतलब टेबल को पुश कर रही हूँ, दैट मीन्स आई एम यूजिंग ए फोर्स, मैं उस फोर्स को यूज कर रही हूँ और वो क्या है, वो मैं वहीं तक यूज करूंगी। फोर्स को अपन क्या है, वहीं उसी जगह खड़े होकर यूज कर सकते हैं, लेकिन पावर क्या है, पावर का जो एरिया है वो वाइड है, वो बहुत बड़ा है, वाइड है। सो पावर का जो एरिया है वो वाइड है और फोर्स का लिमिटेड है। ना साइकोलॉजिकल एबिलिटी, पावर क्या है, साइकोलॉजिकल एबिलिटी है, यानी कि अगर किसी को प्राइम मिनिस्टर को देखकर आप समझाते हैं भाई इसके पास पावर है, हम इसके पास खड़े भी नहीं हो सकते, हम वी कांट स्टैंड इन फ्रंट ऑफ हिम, वी कांट स्टैंड इन बिसाइड ऑफ हिम, हम उसके बगल में भी खड़े नहीं हो सकते, वो उनकी पावर है, वो हमारी साइकोलॉजी फिट है कि भाई ये जो इंसान है बहुत पावरफुल है। लेकिन फिजिकल एबिलिटी वो किस पे, फोर्स किस पे डिपेंड करता है, फिजिकल एबिलिटी पे, कि हाउ स्ट्रांग यू आर, हाउ स्ट्रांगली यू डील विद द पर्सन, आप कैसे, अगर कोई जैसे कहीं पर कुश्ती हो रही है या कैसे आप उसको यूज कर रहे हैं या किसी चीज को मार रहे हैं, तो यहाँ पर आप फिजिकल फोर्स, फिजिकली उस पावर, उस फोर्स को यूज कर रहे हैं। तो फोर्स कैसे यूज होता है, फोर्स फिजिकली यूज होता है और पावर साइकोलॉजिकली यूज होती है। सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन पावर एंड फोर्स। नाउ नेक्स्ट, इन्फ्लुएंस। इन्फ्लुएंस, पावर और इन्फ्लुएंस में क्या डिफरेंस है, बोथ आर, बोथ पावर एंड इन्फ्लुएंस आर सेम थिंग और नॉट, तो लेट्स डिस्कस इट हियर कि इन्फ्लुएंस और पावर में डिफरेंस क्या है। तो इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस इज अ सीक्रेट पावर, इट इज टैंजिबल पार्ट ऑफ पावर इन एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म। इन्फ्लुएंस क्या है, सीक्रेट पावर है,
और इट इज टेंजिबल पार्ट ऑफ पावर इन एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म. ये क्या है, पावर का एक छोटा सा अंश है एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में. कैसे, ये किसने कहा है, कार्ल जे फ्रेडरिक ने कहा है. दे बोथ प्रोवाइड फर्मनेस टू ईच अदर, बोथ इन्फ्लुएंस एंड पावर एक दूसरे को फर्मनेस देते, दृढ़ता प्रोवाइड करवाते हैं. इन्फ्लुएंस इज नेसेसरी फॉर द स्टेबिलिटी ऑफ पावर. इन्फ्लुएंस किस लिए जरूरी है, पावर को स्टेबल करने के लिए इन्फ्लुएंस बहुत जरूरी है. तो दिस इज द थॉट ऑफ फ्रेडरिक डिफाइन इन्फ्लुएंस इन वे. नाउ वी कैन अंडरस्टैंड इन्फ्लुएंस एंड डिफरेंस बिटवीन इन्फ्लुएंस एंड पावर बाय एग्जाम्पल्स. थ्रू एग्जाम्पल्स वी कैन अंडरस्टैंड इट. एग्जाम्पल्स के थ्रू हम इसे समझने की कोशिश करेंगे. नाउ पावर क्या है, पावर एबिलिटी टू मेक पीपल टू फॉलो यू. पावर क्या है, एबिलिटी है कि लोग आपका फॉलो करेंगे ही करेंगे. आपके पास आप इफ यू हैव पावर तो लोगों की मजबूरी है, दैट इट्स वीकनेस है कि वो आपको फॉलो ही करेंगे. दे हैव नो अदर चॉइस. लेकिन इन्फ्लुएंस क्या है, इन्फ्लुएंस इज द इन्फ्लुएंस मीन्स इट इज नॉट नेसेसरी टू फॉलो यू. लाइक हम शाहरुख खान हैं, एक्टर्स हैं, उनको हम क्या करते हैं, एक्टर्स को हम उनसे इन्फ्लुएंस होते हैं. लेकिन हम हर कोई उनसे इन्फ्लुएंस हो ये जरूरी नहीं है. लेकिन लॉट्स ऑफ पीपल लाइक टू फॉलो हिम, उसके ना उनको फॉलो करने की कोशिश करते हैं. लेकिन हम पूरी तरह से उनसे इन्फ्लुएंस हो ये जरूरी नहीं है. तो पावर क्या है, पावर तो पीएम के पावर को सब जानते हैं. एंड वी कैन है ना कि उनके पास एबिलिटी है कि आप उनको फॉलो ही करोगे. अगर पीएम ने अगर कुछ ऑर्डर दे दिया तो यू हैव टू फॉलो डेट, यू हैव टू रेगुलेट देम. उनके लॉज एंड उनके रेगुलेशंस को हम मानते हैं. लाइक कोरोना के टाइम पे अगर उन्होंने कहा था कि दिया जलाओ तो हमने दिया जलाया. उन्होंने कहा घंटी बजाओ ताली बजाओ तो हमने वो सब किया. वो क्या था, उनकी पावर थी. और इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस क्या होता है, इन्फ्लुएंस मीन्स हम किसी से कितने ज्यादा प्रभावित है, कितने ज्यादा इम्पैक्ट है उसका हमारे ऊपर, कि हम चाहें तो उसको ऐना माने या नहीं माने. लाइक केजरीवाल का जो इम्पैक्ट था, आपने देखा कि दिल्ली वालों पे केजरीवाल का क्या इम्पैक्ट था. केजरीवाल से कितने ज्यादा प्रभावित थे कि उन्होंने उसको एक आम आदमी पार्टी को चुना रेदर देन एन कांग्रेस पार्टी और बीजेपी पार्टी की बजाय उन्होंने किसको चुना, केजरीवाल को चुना. यू कैन सी द इन्फ्लुएंस ऑफ गांधी जी का इम्पैक्ट को भी देख सकते हैं कि ऐना गांधी जी क्या थे. गांधी जी दिखने में क्या थे, पावरफुल नहीं थे वो. ही वॉज नॉट पावरफुल पर्सन. आप दिखने में लीन थे, थिन थे, बट उनका इन्फ्लुएंस इतना ज्यादा था कि पीपल कम फॉर देयर हेल्प, कि उनकी मदद के लिए आए एंड दे टुगेदर फाउट फॉर द फ्रीडम. वो सब एक साथ फ्रीडम के लिए लड़े. और गांधी जी का ये इन्फ्लुएंस ही था कि लोग उनसे इतने प्रभावित थे कि उनको फॉलो करते थे, उनके पीछे चलते थे. यानी कि अगर वो कोई मूवमेंट शुरू कर देते थे तो पीपल देमसेल्व्स ज्वाइन देम, कि वो खुद उनको है ना ज्वाइन कर लेते थे उनके मूवमेंट्स को. सो दैट इज द इन्फ्लुएंस ऑफ द गांधी जी. और इन्फ्लुएंस क्या था, लोग अगर मिल जाएंगे तो दे देमसेल्व्स बिकम पावरफुल. गांधी जी अपने आप पावरफुल हो जाते थे कि यहाँ तक ब्रिटिशर्स तक अगर वो किसी अनशन पे बैठ गए, किसी मतलब कि अगर उन्होंने कह दिया कि बायकॉट करना है किसी चीज का, तो ब्रिटिशर्स भी उनके आगे झुक जाते थे. तो दैट इज द इन्फ्लुएंस ऑफ द गांधी जी. अन्ना हजारे को देख लीजिए. अन्ना हजारे ने करप्शन को लेकर है ना मूवमेंट किया था एंड पीपल रियली वी कैन सी द इम्पैक्ट ऑफ हिम ऑन पीपल, दैट ही पीपल ज्वाइंड हिम एंड वर्क फॉर दैट मूवमेंट. और वो उस मूवमेंट के लिए काम करने लग गए कि एक बहुत ही अच्छा एक मुद्दा उन्होंने उठाया है करप्शन को लेकर. और लोग चाहते थे कि उस अगर अन्ना हजारे को फॉलो करने लगे, उनसे इतने इन्फ्लुएंस्ड हुए उनसे कि वो लोग भी उनके मूवमेंट में शामिल हो गए. तो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन पावर एंड इन्फ्लुएंस. नाउ डिफरेंस बिटवीन पावर एंड इन्फ्लुएंस, लेट डिस्कस हियर. पावर क्या है, फिजिकल इंटरनल एलिमेंट. पावर क्या है, फिजिकल इंटरनल एलिमेंट है. यू कांट इंटरनल एलिमेंट. पावर का अपन इफेक्ट देख सकते हैं, पावर का इफेक्ट अपन देख सकते हैं दूसरे के व्यक्ति पे कि दूसरा आदमी कितना रह रहा है. एज आई टोल्ड यू प्राइम मिनिस्टर की पावर है तो आप देख सकते हैं कि उनका है ना क्या इम्पैक्ट पड़ता है लोगों पर उनकी बातों का. और इन्फ्लुएंस क्या है, मॉरल इंटरनल एलिमेंट है, वो नैतिक है. अगर आप गांधी जी को मानते हैं या नहीं मानते ये आपके अंदर की बात है, आप किसी को बता नहीं सकते. और ये आप पे निर्भर करता है कि आप गांधी जी को फॉलो करें या नहीं करें, किसी एक्टर को फॉलो करें या नहीं करें. इट्स ऑल डिपेंड अपॉन यू. कंपल्सिव है पावर. क्या है, कंपल्सिव है. अगर किसी बड़े ओहदे वाले ने, किसी हाईएस्ट अथॉरिटी ने आपको कुछ कहा है तो यू हैव टू फॉलो दैम. लेकिन इन्फ्लुएंस में
इन केस ऑफ इन्फ्लुएंस इट इज नॉट कंपलसरी. आप किसी से प्रभावित होते हैं या नहीं होते, किसी का आप पे इम्पैक्ट पड़ता है या नहीं पड़ता, इज ऑल डिपेंड अपॉन यू. एरिया लिमिटेड होता है पावर का एंड वाइड एरिया. एज यू कैन सी कि आप पावर को अपने सिर्फ गांधी जी पावर को अपने एरिया में यूज कर सकते थे. ही कैन यूज हिज पावर ओनली इन हिज एरिया. कि आप एक एरिया लिमिटेड होता है कि आप वहां तक ही अपनी कंट्री तक यूज कर सकते, दूसरे के कंट्री तो जाकर मूवमेंट शुरू नहीं कर सकते थे. तो वहीं पर ऐसे कहते जैसे अन्ना हजारे ने अपनी जगह पर किया, केजरीवाल ने. पावर का जो एरिया होता है वो एरिया लिमिटेड है, एक जगह पर है. अगर आपकी कोई किसी आप किसी पोस्ट पर हो, किसी लीगल पोस्ट पर हो, तो आपकी पावर वहीं तक सीमित रहेगी. लेकिन जो इन्फ्लुएंस है उसका एक वाइड एरिया होता है, उसका दायरा बड़ा होता है. और आप है ना उसको कहीं तक जाकर है ना, अगर देखते हैं एक्टर्स का इन्फ्लुएंस कहाँ तक है. यू कैन सी द इन्फ्लुएंस ऑफ एक्टर्स इन फॉरेन कंट्रीज ऑल्सो. कि आप वहां पर भी उनका इन्फ्लुएंस देख सकते हैं. नाउ नेक्स्ट वर्स इज कंसेंट इज नॉट रिक्वायर्ड. पावर में कंसेंट की जरूरत नहीं होती. कि इफ यू प्राइम मिनिस्टर की बात है तो आप मानेंगे ही मानेंगे. अगर हाईएस्ट अथॉरिटी की बात है तो आप मानेंगे ही माने, उसमें आपकी हाँ या ना की जरूरत नहीं होती. लेकिन इन्फ्लुएंस के लिए आपका कंसेंट रिक्वायर्ड होता है कि आप उस मूवमेंट को फॉलो करें. जो मूवमेंट अन्ना हजारे ने चलाया तो वो उसको उस मूवमेंट को या गांधी जी के मूवमेंट को फॉलो करना ये आपकी मर्जी पे था. इट्स डिपेंड अपॉन यू वेदर यू वॉन्ट्स टू follow it here or not. So that is the difference between power and influence. Now we are going to discuss about the sources of power. Ki power ke sources kya hain? The first source is knowledge hai, internal element. नॉलेज क्या इंटरनल है. अगर आपके पास ज्ञान है तो टीचर क्या है, टीचर के पास तो ज्ञान ही होता है, उसके पास नॉलेज ही होती है. और यही नॉलेज उसको है ना बच्चों को पढ़ाने में काम आती है, मतलब कि बच्चों को डील करने में, ट्रीट करने में काम आती है. तो नॉलेज ही आपको क्या बनाती है, पावरफुल बनाती है. दैट्स वाई यू आर टीचर एंड दे आर स्टूडेंट्स. कि आपके पास नॉलेज है इसलिए आप टीचर हो, वो क्या है, स्टूडेंट्स हैं. तो नॉलेज इट इज एन इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ पावर. पावर का एक बहुत बड़ा सोर्स है. एंड लर्निंग इन्वेस्टिगेटिंग थिंकिंग एंड डेवलपमेंट. नॉलेज क्या है, नॉलेज आपको सीखने से, इन्वेस्टिगेटिंग से, सोचने से और सोचने और डेवलपमेंट में काम आती है. ये आपको डेवलप करती है, आपकी सोच को डेवलप करती है, आपकी सीखने की क्षमता को डेवलप करती है. नेक्स्ट सोर्स है पोजेशन एंड अचीवमेंट्स. पोजेशन अगर आप किसी ये एक्सटर्नल एलिमेंट है. अगर आप किसी पोस्ट पे आते हैं, आपको कोई रिवार्ड मिलता है, तो ऑफकोर्स यू पोजेस द पावर. आपके पास क्या आ गया, पावर आ जाती है. यू पावर कम्स पावर इट सेल्फ कम्स टू यू वेन यू पोजेस एनी लीगल पोजिशन. तो इकोनॉमिक पावर, जैसे इकोनॉमिक पावर को देखें, अगर आप फाइनेंशियली स्ट्रांग है, अगर आपके पास बहुत सारा पैसा है तो आपके पास पावर आ जाती है. अगर आपने किसी है ना एक्वायर ऑफिस में किसी को इसी पोस्ट पे एक्वायर हुए तो आपके पास पावर आ जाती है. सोशल एंड पॉलिटिकल रिस्पेक्ट पे भी देखें, नेताओं के पास जो पावर होती है तो वो भी क्या है, पोजेशन एंड वो इट कम्स अंडर द पोजेशन एंड अचीवमेंट्स के अंडर में आता है. वो भी एक पावर होती है, सोर्स है पावर का. नाउ आफ्टर दैट थर्ड पॉइंट है ऑर्गेनाइजेशंस. एज यू कैन सी मजदूर यूनियन, यूनाइटेड नेशंस, दीज ऑर्गेनाइजेशंस आल्सो हैव पावर. इनके पास भी पावर है. और ये क्या है, दे थ्रू दिस पावर दे फोर्स यू टू वर्क अकॉर्डिंग टू देयर विशेस. इनके अकॉर्डिंग अगर मजदूर यूनियन है, सारे मजदूर हड़ताल पे बैठ जाए, अगर जैसे अगर वो सब इन्हें हड़ताल पे बैठ जाए तो क्या हो जाएगा. अब वो भी तो अपनी पावर मनवाते, वो भी तो अपनी डिमांड को एक्सेप्ट करवाते हैं आप लोगों से बाय गोइंग ऑन स्ट्राइक. स्ट्राइक पे जाकर, स्ट्राइक पे चले जाते हैं. एंड आफ्टर जब वो स्ट्राइक पे चले गए तो यू हैव टू फॉलो देयर डिमांड्स. कि अगर वो लोग काम बंद कर देंगे तो आपको आखिरकार उनकी बात माननी पड़ेगी और उनके अकॉर्डिंग वर्क करना पड़ेगा. तो एक संगठन जो होता है, ऑर्गेनाइजेशन इज ए संगठन, और उसकी संगठन की अपनी खुद की एक शक्ति होती है, एक पावर होता है, खुद की एक पावर होती है संगठन की. ग्रेट पावर इन इटसेल्फ, ये अपने आप में एक पावर है. एंड पीपल वर्क टूगेदर देयर पावर एंड स्ट्रेंथ इंक्रीजेस. जब वो एक साथ काम करते हैं तो उनकी पावर क्या होती है, बढ़ जाती है. एज यू कैन सी जब मुट्ठी बन जाती है, तो क्या होता है, एक पंच बन जाता है. और आपके ये भी तो एक पावरफुल चीज है. तो डेट इज कॉल्ड फिंगर्स आर एक दूसरे से अलग होंगी तो कोई पावर नहीं रहेगी. लेकिन जब हम एक मुट्ठी बना लेते हैं, एक पंच बना लेते हैं, तो डेट इज कॉल्ड पावर. कि एक साथ काम करने से भी पावर जनरेट होती है और एक साथ काम करके भी पावर को हम बढ़ाते हैं. तो डेट इज ऑल्सो ए सोर्स ऑफ पावर. नाउ फेथ और बिलीफ, अनदर सोर्स क्या है पावर का, फेथ और बिलीफ, गॉड, महात्मा गांधी एंड कांग्रेस पार्टी.
तो सबसे पहले जो आते हैं गॉड, फेथ और बिलीफ में सबसे पहले हम किस पे, डिवाइन फोर्सेस पे बिलीव करते हैं, गॉड पे बिलीव करते हैं। एंड अकॉर्डिंग टू अस गॉड क्या है, गॉड मेड ऑल ऑफ अस, गॉड ने हम सबको बनाया है, और हम क्या है, हम गॉड से, भगवान से डरते हैं। कहीं नहीं कहते अरे भगवान से डरो, कुछ भी हम पाप पुण्य तो देखो, ये पाप मत करो, डोंट डू दिस सिंस, यू हैव टू अफ्रेड ऑफ गॉड कि भगवान तुम्हें देख रहा है, इज लुकिंग फ्रॉम देयर टू यू, कि वो तुम्हें ऊपर से देख रहा है, ऐसे काम करो, ऐसे काम मत करो। तो क्या है, एक विश्वास भी होता है, तो सोर्स ऑफ क्या है, डिवाइन सोर्सेज भी हैं। महात्मा गांधी, उनके उस पे भी विश्वास था लोगों को, द पीपल बिलीव इन दैम दैट दे आर फाइटिंग फॉर अस, कि वो हमारे लिए लड़ रहे हैं, एंड वी विल गेट सक्सेस, वी विल डेफिनेटली गेट सक्सेस बिकॉज ऑफ हिज मूवमेंट्स, उनकी मूवमेंट्स के थ्रू हमें जरूर ही सफलता मिलेगी। तो एक विश्वास था महात्मा गांधी पर कि लोग उनपे, उनके साथ शामिल हुए थे, उनके संग मूवमेंट्स को चलाया था। कांग्रेस पार्टी पर भी एक विश्वास था, जो कांग्रेस पार्टी फॉर्म्ड हुई थी, एंड कांग्रेस पार्टी का जो इम्पैक्ट है वो इस बात से भी देख सकते हैं कि उसके बिफोर इंडिपेंडेंस एंड बिफोर आफ्टर इंडिपेंडेंस वी कैन सी द इम्पैक्ट ऑफ कांग्रेस पार्टी एंड इट्स मेजर रोल इन फॉर्मिंग ए कॉन्स्टिट्यूशन एंड इन डेवलपिंग ए कंट्री, इट्स प्लेज अ मेजर रोल इन इट, उसने एक बहुत बड़ा रोल निभाया था इन सब में। तो दीज आर द फोर सोर्सेज ऑफ पावर, एंड द लास्ट वन इज, लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज सर्कमस्टांसेस, परिस्थितियां। तो परिस्थितियां भी, सर्कमस्टांसेस ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर द सोर्स ऑफ, फॉर चेंजिंग द सिचुएशन। सर्कमस्टांसेस भी क्या होते हैं कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि आपके पावर को चेंज करने में बहुत महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं। लाइक आप देखेंगे कोविड के टाइम पे चाइना, अमेरिका, इंडिया, यूएसएसआर सब है कि ये इन सब के पास पावर है, लेकिन जब कोविड आया तो चाइना का आप देख सकते हैं कि अमेरिका और इंडिया और बाकी जो कंट्रीज थी वो चाइना से अलग हो गई, और उन्होंने क्या किया, उसको बायकॉट करने की तक नौबत आ गई थी कि दे डोंट सपोर्ट चाइना, उन्होंने सपोर्ट नहीं किया चाइना का कोविड के कारण, कि कोरोना किसने फैलाया है, चाइना ने फैलाया है। तो यू कैन सी कि सर्कमस्टेंसेज आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर गेनिंग और लूजिंग ऑफ पावर, कि आप सर्कमस्टेंसेज भी किस लिए रिस्पॉन्सिबल होती है कि आप पावर पा भी सकते हैं और पावर को खो भी सकते हैं। अब यहां पर देखें कि कहना चाइना है जो अगर आप कोई सिचुएशन चेंज होती है, एज अ सिचुएशन चेंज तो आपको पावर एकदम से, ना सिचुएशन चेंज हुई, कोई राजा है ना किसी की डेथ हो गई, तो उसकी जगह उसके बेटे को पावर मिल गई। As we can see, if a king died and his son got son get his position. अगर जब राजा मर जाता है तो उसकी जगह किसको है ना, वो जगह मिल जाती है, उसके बेटे को मिल जाती है। तो अब देखते हैं circumstances change हुई और power किसके हक में आ गई, power बेटे के हक में आ गई, तो son becomes the ruler. Son क्या बन गया, ruler बन गया, और king की died पे, so when his father get died, he himself becomes a ruler. वो ruler बन गया और power किसके, king से चलकर prince के पास आ गई, और वो क्या बन गया, रूलर बन गया। तो सर्कमस्टेंसेज ऑल्सो ए सोर्स ऑफ पावर, की परिस्थितियां भी होती हैं तो कि थ्रू दैम, थ्रू सर्कमस्टेंसेज यू कैन गेन पावर एंड यू कैन लॉस योर पावर। होप्स यू अंडरस्टैंड द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ पावर इन दिस क्लास, एंड नाउ लेट्स डिस्कस द प्रैक्टिस क्वेश्चंस रिलेटेड टू दिस टॉपिक, सोर्सेज ऑफ पावर। सोर्सेज ऑफ पावर क्या है, हैज वी ऑलरेडी डिस्कस, नॉलेज, सर्कमस्टेंसेज एंड फेथ, ऑल आर द सोर्सेज ऑफ पावर। सो राइट आंसर इज ऑल द अबव। सेकेंड है, हु सेज मेन बेस ऑफ द होल ह्यूमन लाइफ इज डिपेंड अपॉन पनिशमेंट पावर। किसने कहा था ये कि ह्यूमन लाइफ की है ना जो बेस है वो किस पे डिपेंड करता है, पनिशमेंट पावर पे। पनिशमेंट पावर पे कौन बिलीव करता था, द राइट आंसर इज यस, द राइट आंसर इज कौटिल्य। कौटिल्य इज द राइट आंसर। नाउ वी हैव क्वेश्चंस, द क्वेश्चंस विच वी डिस्कस इन आवर प्रीवियस स्लाइड, वी आर गोइंग टू आंसर दिस इन here. We are going to answer them here. Power according to birth state. Power according to birth state, जो आपके RPSC school lecture में आया था 2001 में, क्या थी power की, birth state के according power क्या है, तो according to birth state power is ability to use force. What is power according to birth state? Ability to use force. The right answer is ability to use force. Second question is, which one of the following said the power is a matter of getting people to do what they would not have otherwise done? Ki power kya hai? People ko wo, us people ko itna majboor karna, majboor kar dena ki
वो करने लग जाए वो जो नहीं करना चाहता। तो ये किसने कहा था? वी ऑलरेडी डिस्कस इट इन आवर टॉपिक, हु सेड दिस? इट इज सेड बाय रॉबर्ट डेल। द राइट आंसर इज रॉबर्ट डेल। सो दिस इज द ओनली बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ पावर। वी विल डिस्कस अबाउट इट इन मोर, वी विल डिस्कस मोर अबाउट इन डिटेल इन आवर नेक्स्ट क्लास। एंड सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब परिष्कार वर्ल्ड ऑन यूट्यूब चैनल एंड press the bell icon for notification, and also subscribe Parishkar College on YouTube channel and press the bell icon for notification. Thank you. सब्सक्राइब करें परिष्कार कॉलेज यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें, जिससे हमारे सभी वीडियोस नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें।